बर्तन मांजते समय समझ में आया कि कुकर एक निहायत ही छिछोरा और वाहियात किस्म का बर्तन है। सीटी मारना इस पर सूट भी करता है, सारे बर्तन शराफत से साफ हो जाते हैं, लेकिन इसके अलग ही नखरे हैं। रबर अलग से धो, सीटी अलग से धो, ढक्कन अलग से और शरीर अलग से धो। दाल में डाली गई सारी हल्दी का उपटन 2 सीटी में बाहर उछालकर अपने शरीर पर मल लेता है। इसे कौन से फैशन शो में जान